بے زبانوں کو جب وہ زبان دیتا ہے تحفے میں پھر وہ قرآن دیتا ہے بے زبانوں کو جب وہ زبان دیتا ہے تحفے میں پھر وہ قرآن دیتا ہے بخشنے پہ آتا ہے جب امت کے گناہوں کو بخشنے پہ آتا ہے جب امت کے گناہوں کو تحفے میں پھر وہ رمضان دیتا ہے سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین بوائز اینڈ گرلز اینڈ دی بیوٹیفل پیپل آف پاکستان فرام آل اوور دی ورلڈ آپ سب کا ایک دفعہ پھر سے ٹریویزیا پہ آنے کا بہت شکریہ السلام علیکم ونس اگین آج کی اس برانڈ نیو ایپیسوڈ میں ہم لوگ پھر سے وہی کیش پرائز کے لیے کوشچنز کے لیے آنسرز کے لیے وہ تو کھیلیں گے لیکن ہمارا جو اتنا زبردست جو ہے وہ مہینہ چل رہا ہے وہ مہینہ ہوتا ہے جس مہینے میں ہم نے جو ہے اپنے گناہوں کی جتنی توبہ کر سکتے ہیں وہ کرنی ہوتی ہے اپنے پورے سال میں ہم نے اپنے جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں ان سب کی معافی کے لیے یہی وہ مہینہ ہوتا ہے جب ہم نے اپنے پروردگار سے بارہا یہ استجا کرنی ہوتی ہے یہ دعا کرنی ہوتی ہے کیونکہ ہمارا خدا تعالیٰ خود ہمیں کہتے ہیں کہ اے میرے بندے تو مانگ اگر تو مجھ سے مانگ سکتا ہے تو توبہ کر اگر تو مجھ سے توبہ کرنے کا سوال کر سکتا ہے کچھ بھی ہے تو وہ تو مجھ سے مانگ میں تجھے ضرور عطا کروں گا بس انسان کو مانگنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہونا چاہیے وہ ایک سائنس کی تحقیق کے مطابق کچھ ڈاکٹرز ہیں جیسے کہ آپ نے پہلے بھی یہ کئی دفعہ سنا ہوگا کہ ہمارے اسلام نے ہمیں وہ چیزیں بتائی جو آج کی سائنس مانتی ہے تو سائنس میں یہ بھی ہے کہ کچھ ڈاکٹرز نے یہ ریسرچ کی تحقیق کی اور ان کے بعد انہوں نے اس ڈیسیژن پہ پورا اترے کہ اگر ایک انسان پورے سال کے ایک مہینے میں 30 ڈیز کا فاسٹ رکھتا ہے روزہ رکھتا ہے تو وہ انسان جو ہے کبھی بھی کینسر جیسے مرض میں مبتلا نہیں ہو سکتا مطلب آپ لوگوں نے آج یہ بھی ایک نئی چیز جو ہے وہ بالکل سنی ہوگی اس سے آپ لوگ اندازہ لگا لیں کہ جو سائنس جو ہے آج اس چیز کو مان رہی ہے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کئی 100 سال پہلے جو ہے وہ بتا دیا اور ہمارے اسلام کو یہ بالکل بتا دیا کہ جو مسلمان ہیں ان کے لیے روزہ کیوں ضروری ہے ہمارے لیے نماز بہت ضروری ہے اور نماز کے بارے میں بھی آپ لوگ بالکل جانتے ہوں گے کہ آپ کی سائنس یہ کہتی ہے کہ انسان جب 5 دفعہ دن میں جو ہے اس طرح سے ایکسرسائز کرتے ہیں جو کہ نماز ہماری ایکسرسائز کی ہے اور ہمارے اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی ایک اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ عبادت بھی ہے تو آج کی سائنس اس چیز کو بھی مانتی ہے کہ نماز پڑھنے میں بھی شفا ہے نماز پڑھنے کے ساتھ جو ہے انسان جو ہے وہ کافی بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتا وضو کے بڑے فائدے ہیں وضو جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو بالکل معلوم ہے کہ سائنس جو ہے وہ اس کے بارے میں بھی کہتی ہے کہ وضو جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے اگر انسان 5 دفعہ دن میں اس طرح سے وضو کرتا ہے تو وہ بھی جو ہے بہت سی بیماریوں سے مبتلا ہونے سے بچ جاتا ہے اسے یہی ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں ہمیں پہلے بتائی آج کے ڈاکٹرز آج کے سائنس جو ہے وہ اب مانتے ہیں تو اسلام جو ہے ہمیں پراؤڈ ہونا چاہیے فخر ہونا چاہیے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں مسلمان کے گھرانوں میں پیدا کیا ہمیں مسلمان بنایا اور الحمدللہ ہم جو ہے وہ مسلمان ہیں اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم لوگ اپنے اس پورے رمضان میں اپنے سارے کام کاج کریں گے سارے روٹین کے کام تو کرتے رہیں گے لیکن بس ابھی باقی سارے کاموں سے تھوڑا سا فرصت نکال کے اپنے اللہ تعالیٰ کی جو ہے عبادت میں وہ کمی نہیں آنے دیں گے تھینک یو سو مچ لیڈیز اینڈ جینٹلمین بوائز اینڈ گرلز اینڈ آف کورس دی بیوٹیفل پیپل آف پاکستان دس از یور ہوسٹ مصدق منیر اور آج جو ہے ہم لوگ پھر سے کیش پرائز کے لیے سوالوں کے لیے جوابوں کے لیے یہ سارا کچھ جو ہے ہم لوگ ڈیفینیٹلی کھیلیں گے اور اس کے بعد جو ہے میں آپ سب کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ افطاری کے ٹائم جیسے کہ آج پہلا روزہ تھا کل ماشاءاللہ دوسرا ہو جائے گا اور پتہ ہی نہیں چلے گا کب جو ہے وہ رمضان جو ہے وہ گزر جائے گا کوشش یہ کیجیے کہ ہم لوگ جب افطاری میں ہوتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں طلب ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پانی کی طرف فوکس کرتے ہیں اگر ہم ڈرنک کی طرف جو ہے پانی کی طرف اگر تھوڑا سا وقفے کے ساتھ مطلب یہ ہے کہ خالی پیٹ جو ہے اگر آپ زیادہ پانی پئیں گے وہ بھی اس کا نقصان ہے اور آپ لوگ اگر تھوڑا تھوڑا وقفے کے ساتھ جو ہے وہ پئیں گے تو اس سے جو ہے وہ آپ کی صحت پہ کوئی اثر جو اس کا نقصان ہے وہ نہیں ہوگا تو یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں یہ چیزیں ہمیں بالکل توانا رکھیں گی تندرست رکھیں گی تو اس چیز پہ ضرور غور کیجیے گا کیونکہ ہم لوگوں کی جو اس ٹائم کنڈیشن ہوتی ہے جو کیفیت ہوتی ہے وہ ہمیں روکنے جو ہے وہ نہیں دیتی لیکن ہم لوگوں نے خود ہی روکنا ہوتا ہے اپنے آپ کو کیونکہ روزہ جو ہے وہ صبر کا ہوتا ہے اور ایک مہینہ ہوتا ہے پورے سال میں تو اس کو جو ہے اس میں ہم نے یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہم پہلے جو کچھ روزوں میں ہی اپنی طبیعت کو خراب کر بیٹھے اور آگے جو ہے تو ان ساری چیزوں کا آپ لوگوں نے خود خیال رکھنا ہے تھینک یو سو مچ ایوان کچھ برتھ ڈے ہیں ان کو ایڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد آج کا گیم شو شروع کرتے ہیں آج بھی ہمارے ساتھ برتھ ڈے ہے پہلی برتھ ڈے ہے سجاد علی کی مری سے تعلق رکھتے ہیں سو تھینک یو سو مچ سجاد اینڈ وشنگ یو ویری ہیپی برتھ ڈے اور آپ کو آپ کی برتھ ڈے بہت بہت مبارک ہو اور ان کے بعد جو اگلی برتھ ڈے ہے اور جو اگلی برتھ ڈے ہے یہ ان کی برتھ ڈے ہے جو ہمارے ٹریویزیا کے ادھر آفس میں ہوتے ہیں جب بھی کوئی شخص ٹریویزیا میں آتا ہے اس کے آنے کے بعد جو ہے اس کے جو ہے وہ نا وہ زبان پہ صرف ایک ہی نام ہوتا ہے
मोहसिन, और आज मोहसिन की बर्थडे है, सो मेनी मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे मोहसिन। आप जो है वो खुश रहे, आबाद रहे, और इसी तरह से हर एक के साथ जो है जिस तरह से आपके सारा सिस्टम चल रहा है, अल्लाह ताला उसको और कामयाब बनाए और खुश बनाए, और आप जो है अपनी जिंदगी में कामयाब हो और कामरान हो। थैंक यू सो मच मोहसिन, ये बर्थडे थी और इनको मेरी तरफ से, ट्रिविजिया की पूरी टीम की तरफ से मेनी मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। आपको आपकी बर्थडे बहुत बहुत मुबारक हो। शुरू करते हैं आज का गेम शो, लेकिन आज का हमारा टोटल कैश प्राइस है कितना है, लेट्स फाइंड आउट लेडीज एंड जेंटलमैन, कि आज का हमारा टोटल कैश प्राइस कितना है, और उसके बाद आज का गेम शो शुरू करते हैं। Yes, 20,000 rupees are waiting for us. और आज का 20,000 का कैश प्राइस जो है वो आप सबका इंतजार कर रहा है। आप लोगों ने सवालों के सही जवाब को लॉक करने के बाद आज के कैश प्राइस को अपने नाम करना है। रूल्स एंड रेगुलेशंस बताता हूँ आपको, उसके बाद आज का गेम शो शुरू करते हैं। आज एक दफा फिर से हर रोज की तरह पूरे 10 सवाल आप लोगों से पूछूंगा, आप लोगों की स्क्रीन पे आ जाएंगे, आप लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट कर देना है, और जैसे ही वो राइट आंसर आपकी स्क्रीन पे सिलेक्ट हो जाएगा सही, तो हम लोग बताएंगे कि वो सवाल का जवाब आप लोगों ने सही सिलेक्ट किया है या नहीं, और इस तरह से सारे सवालों के जवाब देने के बाद, आज के 10 सवालों के जवाब देने के बाद आप लोग आज का कैश प्राइज जो है उसको डेफिनेटली विन करेंगे। और आपको ये भी बताता चलूं कि कल जल्दी उसको जो है वो बाद में बताते हैं, अभी जो है हम बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का गेम शो। सारी तैयारियां आप लोग कर लीजिए, टोटल फोकस कर लीजिए अपने सेल फोन पे, क्योंकि पहला सवाल आप सबकी स्क्रीन पे ये रहा। इनमें से किस सब्जी का रंग सब्ज होता है, आलू, मटर, गाजर? थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन। और पहले सवाल के साथ मैंने ये कहना होता है कि आप लोगों ने अपने सारे काम का छोड़ के जो है वो सिर्फ फोकस करना है किसके ऊपर, क्वेश्चंस के ऊपर, और टोटल अपना जो दिमाग है वो हाजिर कर लेना है। जो कुछ भी आपको मालूम है वो नहीं सेलेक्ट करना, यहाँ पे सिर्फ सही जवाब सेलेक्ट करना है। अगर आप लोग गलत आंसर को लॉक करते हैं तो डेफिनेटली आप लोग आउट हो जाएंगे, और अगर आप लोग आउट हो जाते हैं तो फिर सिर्फ लाइफलाइन ही आपको बचा सकती है, और लाइफलाइन कैसे आप लोगों ने हासिल करनी है वो आप लोगों को बिल्कुल मालूम। अभी तो ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस आपकी फिंगर टिप्स पे होंगे, आप लोगों को बिल्कुल मालूम भी होगा, और पहला सवाल आप लोगों ने लॉक कर दिया है। उसके बाद जो है टोटल 9 क्वेश्चंस आर वेटिंग फॉर यू। 9 क्वेश्चंस के जवाब ठीक देने के बाद आज का जो 20,000 का कैश प्राइज है उन सारे जीतने वाले खुश नसीबों के पास जो है वो बिल्कुल चला जाएगा, कोई नहीं रोक सकता आपका कैश प्राइज जो है वो आपके पास आने के लिए। लेकिन आप लोगों ने सारे सवालों के जवाब जो है वो बिल्कुल राइट सेलेक्ट करने हैं। पहला सवाल आप लोगों ने खेल लिया, और पहले सवाल के बाद जो है अभी हमारा दूसरा सवाल आएगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, आप लोग तैयार हो जाइए। लेकिन अभी हम देखते हैं कि हमारे पहले सवाल का जवाब जो है वो कितने लोगों ने सही सेलेक्ट किया। एंड द राइट आंसर इज ऑफ कोर्स मटर इज द राइट आंसर। 16,397 लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट किया। इनको बिल्कुल मालूम है कि इस सब्जी का जो रंग है वो सब्ज होता है, और आलू कहा 111 लोगों ने, और गाजर भी कहा किसी ने, जो है कुछ लोग थे जिन्होंने कहा कि गाजर जो है वो भी सब्ज होती है, पर गाजर जो है वो सब्ज नहीं होती, वो रेड होती है ना, लाल होती है, तो कोई ऐसी बात नहीं है। बाजूकार समटाइम्स हम जल्दी में जो है वो गलत आंसर को लॉक कर बैठते हैं। दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं वाइटा, और देखते हैं कि दूसरा सवाल क्या है। कपड़े सीने वाले को क्या कहते हैं, दर्जी, ड्राइवर, मुसव्विर? Alright, thank you so much. 2 questions आप लोगों ने राइट आंसर को सेलेक्ट कर भी दिया होगा। पहले हमारा जो पहले सवाल का काउंट था 16,000 था, उससे ज्यादा कुछ लोग थे। मैं आप लोगों से ये पूछना चाहूंगा कि हमें ज्वाइन किया हुआ है यहाँ पे 17,000 से ज्यादा लोगों ने, बाकी लोग मुझे देखने आए कि आप लोग लॉक क्यों नहीं करते हैं। इसकी 2 रीजन है। पहली रीजन तो ये है कि आप लोग जो है वो थोड़ा सा लेट हो जाते हैं, जब आप लेट हो जाते हैं तो आप स्पेक्टेटर बन जाते हैं, तो उससे बचने के लिए आप लोग टाइम पे ज्वाइन किया करें, ताकि जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आए आप उसे लॉक तो कर ले। इनफैक्ट कोई ऐसी बात नहीं है, समटाइम्स होता है कुछ लोगों ने तो ये ठान लिया होगा कि भाई हमने कौन सा जीतना है, भाई ऐसी बात नहीं होती। जब आप कोशिश ही नहीं करेंगे तो आप लोग जीतेंगे कैसे? कुछ वो पाने के लिए जब आप जिद्दोजहद ही नहीं करेंगे तो वो चीज जो है वो कैसे आपके पास आएगी। तो इसीलिए स्पेक्टेटर बनने से अच्छा है हम लोग टाइम पे आए और हम प्ले करें। और अभी हम देखते हैं कि जो दूसरा सवाल आप लोगों ने सही सेलेक्ट किया था वो सही भी किया था तो कितने लोगों ने किया था। एंड द राइट आंसर इज दर्जी इज द राइट आंसर। 16,600 बिल्कुल राइट आंसर को सेलेक्ट किया। ड्राइवर कहा, कपड़े सीने वाले को ड्राइवर कहते हैं 9 लोगों ने कहा, और मुसव्विर कहते हैं 16 लोगों ने कहा। बहुत कम जो है वो लोगों ने गलत ऑप्शन को सेलेक्ट किया, लेकिन 16,601 लोग जो है वो स्टिल इन द गेम है, आगे बढ़ेंगे। बेस्ट ऑफ लक कहता हूं, और मैं चाहता हूं कि आज ज्यादा से ज्यादा लोग जीते। और अभी हम बढ़ते हैं हमारे आज के तीसरे सवाल की तरफ।
इनमें से क्या चीज दरख्तों से हासिल होती है? छांव, धूप, चांदनी। Alright, ladies and gentlemen, thank you so much. और आपको एक बड़ी जबरदस्त अनाउंसमेंट भी बताता चलूं कि कल हमारा बड़ा जबरदस्त गेम शो होता है और अब तो आप सबको भी मालूम होगा कि वेनसडे को कौन सा गेम शो होता है. Yes, of course, ladies and gentlemen, कल जो है हमारा होगा सुपर 300 ट्रिविजियन. Yes, of course, 300 सुपर ट्रिविजियन जो है वो कल आप सबकी स्क्रीन पे आएंगे, यानी कि पूरे 300 लोग जीतेंगे, ना एक ज्यादा कम हो सकते हैं, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन का जो काउंट आता है उसके बाद जो है हमारे 300 सेलेक्ट होते हैं. तो कल पूरे पाकिस्तान में से, बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड में से टोटल जो है वो 300 जीतेंगे और वो कहलाएंगे हमारे 300 सुपर ट्रिविजियंस. तो कल जो है आप लोगों ने गेम शो को खेलना बिल्कुल नहीं भूलना और उन 300 लोगों में अपना नाम जरूर ऐड करवाना है, ताकि पूरे पाकिस्तान को, पूरे वर्ल्ड को पता चल सके कि 300 लोगों में जीतने वाले खुशनसीब जो है वो खुशनसीब नहीं होते, वो लोग अपनी मेहनत से आते हैं, वो ये हैं और यही लोग जीतेंगे. ऑलराइट लिसन जेंटलमैन, थैंक यू सो मच. बहुत जबरदस्त खेल रहे हैं आप लोग और अभी तक जो है वो आप टोटल 3 सवाल को लॉक कर बैठे हैं. देखते हैं कि हमारे तीसरे सवाल का सही जवाब क्या है. And the right answer is छांव is the right answer. 16,377 लोगों ने right answer को select किया. धूप कहा 155 लोगों ने, चांदनी कहा 46 लोगों ने. भाई दरख्तों से जो है वो छांव हासिल होती है, धूप हासिल नहीं होती. धूप तो सूरज से हासिल होती है और चांदनी तो चांद से हासिल होती है, और वो चांद की चांदनी है ना जी, और धूप की जो है वो आप कह सकते हैं कि सूरज की धूप, और दरख्तों की तो छांव होती है. कोई ऐसी बात नहीं, गलती हो जाती है, इंसान है भाई, बाजू का जो है समटाइम्स हम रॉन्ग आंसर को सेलेक्ट कर बैठे हैं, तो कोई ऐसी बात नहीं. ओके जी, बढ़ते हैं राइट नाउ हमारे चौथे सवाल की तरफ. एंड ही इज द फोर्थ क्वेश्चन. इनमें से कौन एक मशहूर सहाफी है? जावेद चौधरी, अली जफर, मीशा शफी. Alright, ladies and gentlemen, बहुत शुक्रिया. और मुझे मालूम है कि ये क्वेश्चन को भी आप लोग अच्छे तरीके से खेलेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे. और डेफिनेटली ये शुरू वाले वो क्वेश्चन होते हैं जो हमारे चेहरों पे स्माइल तो ऐसे ला देते हैं कि जैसे हमने आज जीतना ही जीतना है. और यही जज्बे के साथ जब आप लोग खेलते रहेंगे तो एक दिन आएगा जब पूरे पाकिस्तान में ये जो ट्रिविजिया खेलने वाले लोग हैं इनका एक अपना मुकाम होगा, क्योंकि जितना नॉलेज आप लोगों के पास होता है किसी और के पास नहीं होता, जितने क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को आते हैं किसी को नहीं आते, और जितना नॉलेज और मैं कह सकता हूं कि मालूम और जो कुछ भी है वो सिर्फ आप लोगों के पास है, कोई और जो है वो ट्रिविजिया वालों की जगह नहीं ले सकता है. तो ये हमारे ट्रिविजियंस हैं. आप लोग आज अगर 17,000 ट्रिविजियंस आए हैं तो ये 17,000 सुपर ट्रिविजियंस हैं जो कि हर रोज ज्वाइन करते हैं. कुछ लोग रह जाते हैं, कुछ लोग कंप्लीट कर लेते हैं, जो रह जाते हैं वो अगले दिन कंप्लीट कर लेते हैं. तो इस तरह से हमारा सिलसिला जो है वो चलता रहता है एवरी डे. अभी हम बढ़ते हैं हमारे चौथे सवाल के सही जवाब की तरफ और देखते हैं व्हाट इज द राइट आंसर ऑफ आवर फोर्थ क्वेश्चन. Listen, gentlemen, the right answer of our fourth question is Javed Chaudhary. 15,133 लोगों ने, 32 लोगों ने right answer को select किया. Ali Zafar कहा 508 लोगों ने. Misha Shafi भी कहा काफी लोगों ने. भाई Misha Shafi तो singer है और Ali Zafar भी singer है और Javed Chaudhary एक बहुत बड़े सहाफी हमारे पाकिस्तान के, हमारे पाकिस्तान का एक अच्छा नाम है, सहाफत में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. तो मेरे ख्याल में Ali Zafar को किसने कहा, 508 लोगों ने कहा. आप लोग मुझे लगता है कि सिंगिंग की दुनिया से बहुत दूर है और होना भी चाहिए लेकिन नहीं भी होना चाहिए, लेकिन जो सेलिब्रिटीज हमारे पाकिस्तान की उनके बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए. तो अली जफर और मीशा शफी ये दोनों जो हैं वो सिंगर्स हैं और जावेद चौधरी ये सहाफी हैं. आप लोगों को बिल्कुल मालूम भी होगा और जिन्हें मालूम था वो लोग आगे बढ़ चुके हैं. और अभी हम बढ़ते हैं हमारे आज के पांचवें सवाल की तरफ. इनमें से किस प्रोग्राम के मेजबान मशहूर सहाफी सुहेल वड़ाई थे? हस्पिहाल, एक दिन जियो के साथ, कल तक. Wow, that's brilliant. और यहाँ पे आने के बाद जो है हमारी आधी स्टेज जो है वो कंप्लीट हो जाती है और उसके बाद बचते हैं पीछे सिर्फ 5 सवाल. मतलब कि जिन लोगों ने अभी तक यहाँ पे 15,000, ये जो 15,000 से ज्यादा लोग, अगर आप लोगों ने यहाँ तक सफर कर लिया है तो आप लोगों को आगे आपकी मंजिल तक पहुंचने के लिए सिर्फ 5 और सवालों के जवाब देने हैं. और उसके बाद जो है आज का कैश प्राइज, वो तख्त, वो ताज जो है वो आपका वेट कर रहा होता है और वो सिर्फ आप लोगों के पास ही आएगा. तो घबराना नहीं है, रुकना नहीं है, बड़े जबरदस्त तरीके के साथ आप लोगों ने बढ़ते जाना. और जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ते जाएंगे आज का कैश प्राइज जो है वो वैसे वैसे आपके पास आता जाएगा. 5 सवाल आप लोग बिल्कुल खेल चुके हैं. मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये क्वेश्चन के आंसर भी जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोग देंगे. मतलब कि हमारा जो 15,000 का काउंट है वो टूटेगा नहीं, है ना, मेरे ख्याल में वो टूटेगा नहीं. और देखते हैं अभी और हम लोग देखेंगे भी कि आज के हमारे 5वें सवाल का सही जवाब जो है वो कितने लोग जो है वो सही सेलेक्ट करते हैं.
And the right answer is 8 din zero ke saath. 11,552 logon ne right answer ko select kiya. Suhail Wadai Sahib jo hai hamare Pakistan ke ek bahut hi mashhoor sahafi hain aur 1 din zero ke saath inka ek itna zabardast program hota hai aur mere khayal mein aaj jo hai kafi log yahan pe confused ho chuke hain aur ye hamare Pakistan ke ek bahut zabardast sahafi hain, bada acha kaam kar rahe hain aur inka ye jo program hai kafi saalon se hum log dekhte aa rahe hain to iske bare mein aap logon ko bhi malum hoga lekin koi aisi baat nahi hai, lifeline aap logon ki use ho chuki होगी थोड़े दिन पहले आप लोगों को 10-10 लाइफलाइंस मिली है तो अभी तो काफी कुछ इकट्ठा होगा आपके पास आगे बढ़ते हैं हमारे आज के छठे सवाल की तरफ और देखते हैं कि छठा सवाल क्या है इनमें से किस मुल्क के झंडे की शक्ल मुस्ततील नहीं है मलेशिया सिंगापुर नेपाल थैंक यू सो मच पूरे वर्ल्ड में जो है मैं कह सकता हूँ इफ आई एम नॉट रॉन्ग कि जो झंडे की शक्ल होती है वो मुस्ततील ही होती है ना ऐसे करके जैसे हमारे पाकिस्तान के झंडे की जो शक्ल है लेकिन इन तीनों ऑप्शंस में से एक ऐसा ऑप्शन है जिसके जिस मुल्क के झंडे की शक्ल जो है वो मुस्ततील नहीं है मतलब कि वो मुस्ततील नहीं है वो कौन सी शक्ल है और उनमें से कौन सा मैं आपको चलो एडवांस में बता देता हूँ वो शक्ल है क्योंकि बाद में हमने आगे जल्दी जल्दी बढ़ना होता है वो दो तिकोने होते हैं मुल्क के झंडे की ना तो ये भी आपको मैं बता देता हूँ और वो राइट आंसर है हमारा उसके झंडे की शक्ल जो है वो दो तिकोण होती है ऐसे करके आप लोग कह रहे होंगे कि क्या कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को झंडे की शक्ल ड्रॉ करके दिखा रहा था समझ लग गई होगी आपको इस तरफ से ये जो है ना इस तरह से वो दो जो है वो मुस्ततील नहीं होती वो इस तरह से तिकोण होती है तो वो जो है राइट आंसर है लेकिन वो किस मुल्क का झंडा है ये आप लोगों ने बताना था और देखते हैं कि कितने लोगों को मालूम है और उन्होंने सही जवाब दिया है And the right answer is Nepal is the right answer. Of course, 8,051 लोगों को बिल्कुल मालूम है कि नेपाल के झंडे की शक्ल जो है वो मुस्ततील नहीं है बल्कि वो दो तिकोण होती है मलेशिया का 7,245 लोगों ने और हमारे सेकंड ऑप्शन को 3,000 से ज्यादा लोगों ने सेलेक्ट किया तो वो लोग गलती कर बैठे हैं यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता देखिए ना हम लोग रहते जा रहे हैं लेकिन ये जो मैदान जंग है 10 सवालों का ये हम लोग कंप्लीट करेंगे तो मंजिल अपनी फतह करेंगे और आज के कैश प्राइज को अपने नाम करेंगे छह सवाल आप लोग खेल चुके हैं अभी हम बढ़ेंगे सातवें सवाल की तरफ और देखते हैं कि हमारा आज का सातवां सवाल आप सबकी स्क्रीन पे क्या आता है इनमें से किस शहर को फैशन कैपिटल ऑफ इटली कहा जाता है रोम वेनिस मिलन थैंक यू सो मच एवरीवन बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप लोग और तीन ऑप्शन थे रोम वेनिस और मिलान और ये तीनों ऑप्शंस में से आप लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट करना है और इस तरह से अगर आप लोग राइट आंसर को सिलेक्ट करते हैं तो आज का सातवां सवाल भी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और आप लोग आगे बढ़ जाएंगे और जैसे जैसे आप लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर वही बात कि आज वो डेफिनेटली आप लोगों का वेट कर रहा होगा ये जो ट्रिविजिया खेलते हैं ये लोग जो है वो पूरे पाकिस्तान में डिफरेंट हैं और आप लोगों को प्राउड भी होना चाहिए क्योंकि ये रात के जो अभी 11 बजे क्लास होती है ये स्पेशल आप सबके लिए इसलिए होती है कि आप लोगों में नॉलेज जो है वो बांटा जाए और वो नॉलेज बांटने का देखिए ना कितना जबरदस्त तरीका है कि आप लोग खुद से इंजॉय भी करते हैं और उस नॉलेज के एंड पे जो है आपका कैश प्राइज जो है वो उस डे का जो भी कैश प्राइज होता है वो आप सबके पास आना हो रहा है तो बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप लोग और इसी तरह से अगर आप लोग खेलते जाएंगे तो एक दिन आएगा जब आपके पास नॉलेज की कमी नहीं होगी अभी तो हमारे स्क्रीन पे जो है वो डेली जो है वो हमारा डेली चैलेंज भी आता है और उसको जब आप लोग कंप्लीट करते हैं तो उसमें क्या होता है कि आप लोगों को एक लाइफ लाइन मिलती है और जब आपको वो लाइफ लाइन मिलती है तो वो लाइफ लाइन इसी गेम के में आपके काम आती है और वो लाइफ लाइन आप कैसे मतलब वो डेली चैलेंज के बारे में थोड़ा सा और आपको बताता हूँ लेकिन अभी हम बढ़ते हैं हमारे साथ में सवाल के सही जवाब की तरफ Ladies and gentlemen, Milan is the right answer. 3,541 लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट किया और हमारे आज के पहले और दूसरे ऑप्शन को ऑलमोस्ट 4,500 लोग जो है वो गलत सेलेक्ट कर बैठे मतलब 4,500 से ज्यादा तो ये हुआ है हमारा आज का कि नहीं मेरे ख्याल में नहीं आप लोग बाल बाल बच चुके हैं हमारा वर्ल्ड कप देने वाला सवाल अभी नहीं हुआ क्योंकि हम लोगों ने वो 70% तक रखा होता है कि अगर 70% तक लोग जो है वो गलत आंसर देते हैं तो हम लोग सुधार भाई साहब को बुलाएंगे अदरवाइज वो जहाँ पे है बहुत अच्छे हैं मतलब वो पोस्टर उनका ओके जी बढ़ते हमारे आठवें सवाल की तरफ और ये रहा आठवां सवाल फ्रांस के किस शहर को वर्ल्ड कैपिटल ऑफ परफ्यूम कहा जाता है पेरिस ग्रासे नार
और ये कल का हलवा भी था, मैंने आपको फ्रांस जो है वो कल का हलवा भी बताया था। और आज तो मौजे लग चुकी है आप लोगों की, दो सवाल हो चुके हैं हलवे से, मतलब कि अगर किसी ने फ्रांस के हवाले से तैयारी की होगी तो आज इन दोनों सवालों को कंप्लीट करने के लिए उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी और वो इजीली जो है इन दोनों सवालों के सही जवाब को जो है वो लॉक कर सकता है। क्योंकि हमारे हलवा बताने का मकसद ही यही होता है कि आप उस सवाल से रिलेटेड जो है वो आप उस सवाल से रिलेटेड जो है मतलब कि उस हलवे से रिलेटेड जो है सवालों के जवाब जो है वो इकट्ठे कर लें, आपके पास इन्फॉर्मेशन हो, ताकि जब वो सवाल आप सबकी स्क्रीन पे आए तो आप लोग राइट आंसर को सेलेक्ट कर बैठे। तो मतलब इसी तरह से ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशन चलते हैं और ट्रिविजिया वाले एक दिन जो है हमारे पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। ये नॉलेज जो है वो आपके काम आएगा और हमारे ट्रिविजिया में पूरे मतलब की दुनिया से नॉलेज जो है वो हम लोग पूछते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड बनते हैं। हमारे पाकिस्तान के हवाले से तो बहुत कुछ जो है आप लोग अभी जान भी चुके हैं, आने वाले दिनों में और जानेंगे। और अभी हम बढ़ते हैं कि हमारे आठवें सवाल का सही जवाब क्या है, जो कि कल का हलवा भी था। एंड द राइट आंसर इज ग्वासिस, द राइट आंसर 269 लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट किया और ये हमारी आज की तारीख में मैं कह सकता हूँ कि 5000 लोग जो है वो हमारे सवाल का गलत जवाब देके बैठ चुके हैं, यानी कि आज का ये हमारा पहला वोट के रख देने वाला सवाल हो चुका है यहाँ पे। ओह माय गॉड, वाह, 269 पीपल जिन्होंने राइट आंसर को सिलेक्ट किया और उसके बाद ऑलमोस्ट जो है 5000 लोग गलत आंसर को लॉक कर बैठे हैं। मतलब आज तो अचानक से ये क्या हो गया। और अगर तो लाइफ लाइन है आप लोगों के पास तो आज आप लोग बहुत कैश प्राइज जीतने वाले हैं, अगर नहीं तो फिर तो आप लोग जो है आप लोगों के लिए जो है यहाँ पे उन लोगों को बहुत अफसोस होगा आज जिनके पास लाइफ लाइन नहीं होती। और अभी जो है कोई ऐसी बात नहीं है, देखते हैं कि आज का कैश प्राइज टोटल कितना है और कितने लोग विन करते हैं। और बढ़ते हैं हमारे अभी अगले सवाल की तरफ। जो जानवर सिर्फ गोश्त खाता है क्या कहलाता है, ओमनीवोर, हर्बीवोर, कार्निवोर? ओह माय गॉड, लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप लोग। और मुझे नहीं मालूम ये जो 269 लोग हैं इन लोगों को मालूम था या इन लोगों का तुक्का चल गया या व्हाटएवर, बाज़ूकात होता है ना कि कुछ। मैं एक दफा जो है मैं आपको बताऊं कि मैं हम लोग घर पे बैठे थे, हम लोग ट्रिविजिया खेल रहे थे और एक क्वेश्चन आया। मैं वैसे बड़ा कमजोर हूं नॉलेज में, लेकिन जब वो क्वेश्चन आया तो मैंने कहा यही आंसर है और सबने कहा नहीं, मैंने कहा हाँ यही है और सबने वो क्वेश्चन लगाया और उस दिन मेरी बड़ी तारीफ हुई कि क्या बात है। तो अभी ये जो 269 लोगों का ये आंसर सही हुआ है, इनमें से कोई एक शख्स ऐसा जरूर होगा जो कह रहा होगा मैंने कहा ना ये है तो लगाओ, और उन लोगों ने अगर लगा दिया हुआ तो अभी तो उसके लिए तालियां बज रही होंगी, वाह वाह हो रही होगी। तो मतलब ये सिचुएशन जो है वो सारी ट्रिविजिया में होती है कि आपकी पूरी फैमिली इंजॉय करती है इस बात को। और अभी हमने सवाल पूछा था कि जो जानवर जो है वो सिर्फ गोश्त खाता है वो क्या कहलाता है, आप लोगों को बिल्कुल मालूम भी होगा। लेट्स फाइंड आउट लेडीज एंड जेंटलमैन कि कितने लोग वापस आते हैं हमारे आज के गेम शो में अपनी लाइफ लाइन को यूज करने के बाद। एंड द वाइड आंसर इज कार्निवोर, इज द वाइड आंसर, 532 लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट किया। जी बिल्कुल, जो सिर्फ गोश्त खाता है वो कार्निवोर होता है और जो सिर्फ सब्जियां खाता है वो हर्बीवोर होता है और जो दोनों चीजें खाता है गोश्त भी और उसके बाद सब्जियां भी वो ओमनीवोर होता है। और ये आप लोगों ने पढ़ा भी होगा साइंस की सारी बुक्स में, हम लोगों ने बचपन से इसको पढ़ते भी आ रहे हैं और बचपन के साथ साथ अभी तो ये आम सी बात है, हर एक को मालूम भी है। लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू सो मच, आज का गेम शो बड़े जबरदस्त तरीके के साथ आपने खेला। लास्ट क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे आने वाला है, विशिंग यू वेरी बेस्ट ऑफ लक उन सारे लोगों को जो कि आज का जो है गेम शो जो है अपने नाम करेंगे। सो थैंक यू सो मच एवरीवन, बहुत शुक्रिया। बढ़ते हैं हमारे आज के आखिरी सवाल की तरफ। ओके लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू सो मच, मे बी ये मेरे ख्याल में ये लास्ट क्वेश्चन था, हमजा राइट? नहीं हमजा, लास्ट नहीं है। ओके जी, थैंक यू सो मच, बहुत समा सवाल था मेरे ख्याल में हमजा, कोई ऐसी बात नहीं है, समटाइम्स जो है वो हो जाता है। ओके लास्ट क्वेश्चन जो है वो मेरे पास यहाँ पे स्क्रीन पे है, एनआरओ से क्या मुराद है, आप लोग पढ़िए और उसको लॉक कीजिए। थैंक यू,
आप लोगों ने लॉग भी कर दिया होगा. लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया. और देखते हैं कि हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन को जो है वो कितने लोग राइट आंसर को सिलेक्ट करते हैं और आज के गेम शो को अपने नाम करते हैं, क्योंकि आप लोग जो है बड़े खेले और स्पेशली बहुत इंजॉय करेंगे, क्योंकि आज मेरे साथ पाकिस्तान के बहुत इतने लोग आएंगे जो कि आज के कैश प्राइज को अपने नाम करेंगे. और मेरे ख्याल में हम अभी देखेंगे कि आज का हमारा जो कैश प्राइज है वो कितने लोगों में ज्यादा है कैसे. और उसके साथ साथ आपको ये भी बताते हैं कि अभी जो हमारा आप लोगों को बिल्कुल मालूम होगा जो गेम शो है वो रात के 11 बजे जो है वो चला करेगा एवरी डे, क्योंकि रमजान है तो हमने उस हिसाब से जो है वो आगे बढ़ना होता है. और मेरे ख्याल में जो है वो अभी तक नहीं आया यहाँ पे हमारे पास जवाब, आप लोगों की स्क्रीन पे भी आ जाता है. समटाइम्स जो है वो थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो जाता है, क्योंकि 18,000 लोगों को संभालना कोई आम सी बात थोड़ी ना है भाई, पूरे पाकिस्तान से बल्कि पूरे वर्ल्ड से जब इतने जीनियस लोग इतने दिमाग जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं तो कैसे उनको संभाला जाए. हम लोग बाज़ूकत खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार एक रेशो के मुताबिक हमारे पाकिस्तान में बहुत जबरदस्त लोग हैं, बड़े जीनियस लोग हैं, पता नहीं हमारे इस कॉम पे कर्जा कैसे चढ़ गया. मतलब ये आप लोग भी आजकल सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे कि जब हमारे पाकिस्तानी इसी तरह से जुगाड़ करते हैं तो उसके बाद ये हो जाता है. इंटरनेट डिस्कनेक्ट हुआ था तो उस वजह से जो है ये थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं. अभी हम आंसर की तरफ बढ़े, अगर आंसर जो है हमारी स्क्रीन पे आता है तो कोई ऐसी बात नहीं, आंसर की तरफ हम लोग बिल्कुल बढ़ जाएंगे. और आज के आप लोग बिल्कुल बेताब होंगे अभी कि कितने लोग आज का कैश प्राइज जो है वो जीतेंगे, और हम लोग बिल्कुल देखेंगे भी. मैं खुद बेताब हूँ और मैं देखना भी चाहता हूँ कि आज का गेम शो जो है वो कितने लोग जीतते हैं और कितने लोग जो है आज के कैश प्राइज को अपने नाम करते हैं. हेवी एफ द वाइड आंसर लेडीज एंड जेंटलमैन, और देखते हैं कि हमारे आज के टोटल कितने विनर्स हैं. नेशनल रिकाउंसिलेशन ऑर्डिनेंस जो है ये राइट आंसर था, 441 लोगों ने राइट आंसर को सिलेक्ट किया. वाओ दैट्स कूल, इसका मतलब है हमारे पाकिस्तान के काफी लोगों को मालूम है. आप लोग बिल्कुल बहुत एक्टिव हो चुके हैं, आप लोगों ने देखा कि थोड़ा सा टेक्निकल इशू है लेकिन आप लोगों ने उसको बहुत अच्छे से खेला. क्योंकि समटाइम्स हो जाता है कि आपके पास क्वेश्चन आ जाता है लेकिन मेरे पास नहीं आया था, लेकिन आप लोगों ने पढ़ा और आप लोगों ने सही आंसर को सिलेक्ट किया, इसका मतलब है कि हमारे ट्रिविजिया वाले हर फील्ड में जीनियस है. भाई क्या बात है, ये क्लैपिंग जो है मैं फर्स्ट टाइम जो है वो बजा रहा हूं, ये सिर्फ आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग बहुत खूबसूरत है, बहुत जीनियस है, बहुत हसीन है. इसी तरह से आप लोग डेली जो है वो आते रहेंगे और जीतते रहेंगे, और आज के टोटल 45 रुपीज ईच एंड एवरी पर्सन के अकाउंट में बिल्कुल थोड़ी देर तक चले जाएंगे. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए. इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट मंडे ट्यूजडे को दोबारा मिलेंगे. टिल देन अल्लाह हाफिज़.